सुनने में थोड़ा अजीब लगता है कि फेसबुक पर लाइव स्ट्रीम कर रहा लड़का अपनी ही मौत का वीडियो बना रहा था। नेपाल के पोखरा में हुए प्लेन क्रैश में 71 से ज्यादा मासूम लोगों की जान चली गई और इस घटना के दौरान 5 भारतीय भी शामिल थे। आखिर यह हादसा होने की वजह क्या थी? क्योंकि प्लेन कुछ ही सेकंडों बाद रनवे पर लैंड करने वाला था। अगर कुछ रिपोर्ट्स की माने तो उनका कहना है कि यह हादसा मौसम बिगड़ने की वजह से हुआ, लेकिन नेपाल की एयरपोर्ट अथॉरिटी ने साफ कर दिया है कि इस हादसे के टाइम मौसम बिल्कुल साफ था। अब इस घटनाक्रम की जांच पूरी होने के बाद पता चला है कि यह हादसा लैंडिंग के समय दोनों इंजन के प्रोपेलर का बैलेंस नहीं मिलने के कारण हुआ। इस दुर्घटना में मारे गए लोगों के लिए रेस्ट इन पीस।